यार गाइस आज का कितना ज्यादा बढ़िया दिन है। कुछ नहीं रहा मेरे पास अब। क्या हो गया भाई? अरे यार मेरे शोरूम में आग लग गई थी, सारी गाड़ियां ब्लास्ट हो गई। अरे यार भाई चल आजा, मैं तेरे को गाड़ी दिला देता हूँ भाई, बट मरना मत यार। ओ जल्दी चलो जल्दी चलो। चलो गाइस ठीक है यार, आज ना इसको गाड़ी दिलाता हूँ। भाई आप लोग ना फटाफट से लाइक कर दो, आप लोग लाइक नहीं करते हो यार, पता नहीं क्यों। चलो यार लाइक कर दो फटाफट से। बाकी चलो गाइस यार इस बंदे को लेके ना मैं शोरूम में आ चुका हूँ। भैया जा पसंद कर ले जो भी गाड़ी चाहिए, जा फटाफट से जा। अरे वाह, यहाँ तो कितनी बढ़िया गाड़ियां है माइकल भैया, मेरे को तो ये वाली गाड़ी पसंद आ गई। भाई तुम ले लो यार, कोई दिक्कत नहीं है, मैं पेमेंट कर दूंगा इसकी। बाकी ठीक है गाइस, मैंने इसको गाड़ी तो दिला दी है, गाड़ी बहुत मस्त है ना। ओ मेरे को भी टक्कर, अरे मेरे को टक्कर मार के और मेरे को ही उड़ा के और हंस के गया भाई। ये तो गाइस अपने साथ गलत ही स्कैम हो गया।